أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا اما بعد سورة آل عمران اس سورت کا نام آل عمران اس لیے ہے کہ یہ سیدنا عمران علیہ السلام کے خاندان کے بارے میں ہے، کیونکہ اس سورہ مبارکہ کے اندر سیدنا عمران کے جو ان کا اہل و عیال ہے، سیدہ مریم اور ان کے سورہ سیدنا یحییٰ علیہ السلام اور اسی طرح سے سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ اس سورہ مبارکہ میں موجود ہے، تو اس لیے اس کا نام آل عمران رکھا گیا ہے۔ اس سورہ مبارکہ کے نزول کے اعتبار سے یہ اس وقت نازل ہوئی سورت جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے اندر ہجرت کر گئے تھے، اور یہاں شام اور مدینہ کے درمیان ایک علاقہ تھا جسے نجران کہا جاتا ہے۔ اس نجران سے عیسائیوں کی ایک جماعت ایک وفد کی صورت میں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے اور سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں مجادلہ کرنے لگے۔ سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں عیسائیوں کا یہ عقیدہ تھا اور ابھی تک ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے معاذ اللہ بیٹے ہیں، یا ان کا یہ عقیدہ تھا کہ وہ اللہ کی الوہیت کے اندر شریک ہیں۔ تو اس نجران سے آنے والے اس وفد کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے سورۃ آل عمران کے اندر ان کے جوابات ارشاد فرمائے ہیں۔ اس سے پہلے سورہ بقرہ کے اندر اللہ رب العالمین نے عیسائی اور یہودیوں کو دونوں کو مخاطب کیا، لیکن وہاں پر یہود سے زیادہ مخاطب تھے اللہ تعالیٰ، اور یہاں پر عیسائیوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ مخاطب ہیں، اور اجمالاً ذکر یہودیوں کا بھی ہوگا، لیکن اس کے اندر زیادہ تر جو گفتگو ہے وہ عیسائیوں کے ساتھ ہوگی۔ اس سورہ مبارکہ کے اندر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں عیسائیوں کے جو بھی عقائد تھے جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ وہ عیسیٰ علیہ السلام کو شریک کرتے تھے، ان کے جوابات اللہ تعالیٰ نے دیے ہیں۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم سے مراد اللہ کے نام سے شروع جو رحمان الرحیم ہے۔ یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن مجید کی تمام سورتوں کے آغاز میں ہے سوائے سورۃ التوبہ کے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہی مبارک انداز تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کوئی خط لکھتے، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطوط لکھے فارس کے بادشاہوں کو، روم کے بادشاہوں کو، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے آغاز میں بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن مجید کے اندر 114 مرتبہ آیا ہے، اور ان میں 113 مرتبہ تو سورتوں کے آغاز میں آیا ہے، اور 114 مرتبہ سورۃ النمل کے اندر آیا ہے، اور وہ بھی تب جب سیدنا سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کا خط لے کر ہدہد ملکہ بلقیس کے پاس پہنچ جاتا ہے اور ان کا وہ خط پڑھنے لگتی ہے، تو خط کے آغاز میں لکھا ہوتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو یہاں سے ہمیں یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ ہم جب بھی کوئی خط لکھیں تو اس کا آغاز ہمیں بسم اللہ الرحمن الرحیم سے کرنا چاہیے۔ بعض لوگ 786 لکھتے ہیں، تو یہ غلط بات ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خطوط کی بھی بے حرمتی کی گئی ہے بادشاہوں کی طرف سے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جانتے ہوئے بھی کہ جواب کیا آنا ہے، اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से आगाज़ किया है। और 786 लिखना ये बिल्कुल नाजायज़ और बिदअत है, और ये कहीं भी बिस्मिल्लाह की तर्जुमान नहीं है। अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम मीम ये हरूफ मुकत्तआत हैं जिनके बारे में सिर्फ़ अल्लाह को इल्म है, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये ज़रूर फरमाया कि जब कोई शख्स अलिफ लाम मीम पढ़ता है तो अलिफ़ुन हर्फ़ुन व लामुन हर्फ़ुन व मीमुन हर्फ़ुन, हर हर्फ के ऊपर 10 नेकियां मिलती हैं, यानी अलिफ लाम मीम के ऊपर 10 नहीं बल्कि 30 नेकियां मिलती हैं। तो ये हरूफ़ मुकत्तआत हैं, कोड वर्ड्स हैं अल्लाह की तरफ से, जिन्हें जिनका इल्म अल्लाह के पास है। फरमाया अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल हय्युल क़य्यूम, फरमाया अल्लाह वो है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं है और वो हमेशा जिंदा और जावेद है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह मुबारका का आगाज़ अपने तआरुफ़ से किया कि तुम लोग अल्लाह को, अल्लाह के साथ लोगों को शरीक ठहराते हो। अल्लाह ताला ने पूरी जाहो जलाल के साथ इस सूरह मुबारक का आगाज़ किया कि अल्लाह है कौन, अल्लाह वो है जो हमेशा से जिंदा और कायम है, उसके अलावा कोई माबूद नहीं है। यहाँ पर मैं एक तफसीर के अंदर पढ़ रहा था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब नजरान का वफ्द आया तो उन्होंने आके कहा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, माज़ल्लाह अल्लाह की उलूहियत के अंदर शरीक हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि क्या आपका ये अकीदा नहीं है कि सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम को स्लेब पर चढ़ा दिया गया और वो फौत हो गए हैं। तो उन्होंने कहा हाँ बिल्कुल हमारा ये अकीदा है, हालांकि ये अकीदा गलत है, अल्लाह ताला ने इसका जवाब भी दिया है। लेकिन फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी ही ज़ुबान से, उनके ही घर से उनको जवाब दिया कि अल्लाह तो हय्युल कय्यूम है, कि आपका ये अकीदा नहीं है कि अल्लाह पर मौत नहीं आती। तो सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम तो फौत हो गए हैं, फिर अगर ईसा अलैहिस्सलाम को आप अल्लाह का बेटा मानते हैं तो वालिद की खुशियात तो बेटे में होती हैं, हालांकि ये बहुत बड़ी बात है। अल्लाह फरमाते हैं कबरत कलिमतन तखरुज मिन अफवाहिम, ये बहुत बड़ी बात है जो इनके मुँह से निकलती है। अल्लाह फरमाते हैं इतनी बड़ी बात है कि करीब है कि आसमान फट जाए और ज़मीन शक हो जाए जब ये रहमान का बेटा तफवीज़ करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह फरमाते हैं कि इब्ने आदम मुझे गाली देता है, सही बुखारी के अंदर हदीस पाक मौजूद है कि जब वो अल्लाह का बेटा, अल्लाह का शरीक जब तजवीज़ करता है तो ये अल्लाह को गाली देने के मुतरादिफ़ है। तो अल्लाह फरमाते हैं अल्लाह कौन है, अल्लाह ला इलाहा इल्लाहु अल हय्युल कय्यूम, वो हमेशा से जिंदा और कायम है, उसे कभी मौत नहीं आती। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जब वफात मुबारक हुई तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब खुतबा दिया तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया था कि उस खुतबे के अंदर, सही बुखारी के अंदर वो खुतबे के अल्फाज मौजूद हैं कि इनका ना मिनकुम याबुदु मुहम्मदन, तुम में से जो कोई मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करता था तो सुन लो फ़इन्न मुहम्मदन कद मात, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो फौत हो चुके, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तो मौत मुबारक आ चुकी। वइन्कान मिनकुम याबुदुल्लाह, और तुम में से जो कोई अल्लाह की इबादत करता था तो वो जान ले फ़इन्नल्लाहा हय्युल्ला यमूत, कि अल्लाह जिंदा है और उसे कभी मौत नहीं आएगी। तो अल्लाह ताला जिंदा और कायम है, अल्लाह ताला और जो इलाह हो, जो माबूद हो, उसे जिंदा और कायम रहना चाहिए, होना भी इलाह वही चाहिए जो हमेशा हमेशा जिंदा हो, जिस पर मौत आ जाए वो इलाह और माबूद नहीं हो सकता। फरमाया नज़ल अलैकल किताब बिल हक मुसद्दिकल लिमा बैन यदैहि व अनज़ल तौरात वल इंजील, फरमाया वो अल्लाह ही है जो जिंदा और कायम है और जिसने नाजिल की आप पर किताब हक के साथ, मुसद्दिकन तस्दीक करने वाली, लिमा बैन यदैही, जो इन यहूदियों के पास है या जो इनसे पहले जो किताबें गुजर चुकी हैं, व अनज़ल तौरात वल इंजील, और उसने नाजिल की तौरात और इंजील।
नज़ला अलैकल किताबा, जिस अल्लाह ने आप पर किताब नाजल की हक के साथ। नुज़िला अला मुहम्मदिन वहुवल हक, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो किताब नाजल की गई वो हक है, उसके अंदर कोई ला रईब फीही, उसके अंदर कोई शक शुबा की गुंजाइश नहीं है। ये ऐसी किताब है कि ये किताब मकनून है, और ला यमस्सुहु इल्लल मुतहरून, ये किताब किताब हयात, किताब ज़िंदगी है, जो लोहे महफूज में, फ़ी लोहे महफूज, लोहे महफूज के अंदर मौजूद है। और ऐसी किताब है, अल्लाह फरमाते हैं कि अगर हम इसे पहाड़ों पर नाजिल करते तो तुम देखते कि अल्लाह की खशियत से पहाड़ रेजा रेजा हो जाते। तो अल्लाह फरमाते हैं ये किताब हमने नाजिल की, और ये तस्दीक करती है उन किताबों की जो इससे पहले नाजिल हुई, यानी तौरात की और इंजील की, और उससे पहले जो सोहफ़ इब्राहीम व मूसा थे, और सोहफ़ आदम अलैहिस्सलाम थे, उन सब की ये कुरान मजीद जो है वो तस्दीक करती है, यानी उन्हें सच गर्दानती है कि अल्लाह की तरफ से मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह थी। लेकिन अब आज के दौर के अंदर जो इंजील मौजूद है, या ओल्ड टेस्टमेंट जिसे अहदनामा कदीम कहते हैं, और इंजील जिसे अहदनामा जदीद कहते हैं, तो वो जो है अब सही फॉर्म में मौजूद नहीं है। कुरान मजीद के अंदर भी मौजूद है कि वो जो अहले किताब थे, वो चाहे ईसाई थे चाहे यहूदी थे, वो तहरीफ करते थे, और वो किताबें उन्होंने तब्दील कर दी हैं। हाँ, इनका जो हिस्सा कुरान मजीद से मुताबकत रखेगा हम उसे मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह समझेंगे, और जो कुरान मजीद के खिलाफ होगा उसे हम तहरीफ शुदा गर्दानेंगे। तो अल्लाह फरमाते हैं हमने तौरात और इंजील भी नाजिल की थी, और उसके बाद कुरान को उनकी तस्दीक करने वाला बनाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल मुबारक पर जिब्रील अलैहिस्सलाम के ज़रिए नाजिल फरमाया। मिन कबल हुदल लिन्नास व अनजल फुरकान, और अल्लाह फरमाते हैं इससे पहले लोगों की हिदायत करने वाले बनाकर हमने भेजा था, यानी तौरात को और इंजील को। और अब यानी आज के दौर में जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बनाकर आए, तो कुरान मजीद को हमने हिदायत बनाकर भेजा। व अनजल फुरकान, और हमने नाजिल किया फुरकान को। फुरकान से मुराद कुरान मजीद है, फुरकान से मुराद फ़र्क करने वाली किताब है, जो हक और बातिल के अंदर फ़र्क करने वाली है। तो अल्लाह फरमाते हैं कि इन्नल लज़ीन कफरु बिआयातिल्लाहि लहुम अज़ाबुन शदीदुन वल्लाहु अज़ीज़ुन ज़ू इंतिकाम। फरमाया कि ये जो किताबें हैं, तौरात है, इंजील है, कुरान मजीद उनकी तस्दीक करता है, और ये हुदल्लिन नास थी अपने दौर के अंदर। अब कुरान मजीद को हमने हुदल्लिन नास बनाकर भेजा है, तमाम लोगों के लिए हिदायत बनाकर भेजा है, और ये कुरान मजीद को फ़र्क करने वाला बनाकर भेजा है हक और बातिल के दरमियान। यानी ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में तुमने जो चीज़ें घड़ ली हैं, ईसा अलैहिस्सलाम को वकालत नसारा मसीह इब्नुल्लाह, जो ईसाई थे वो ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा तसव्वुर करते थे, हालांकि ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तालीम नहीं थी, ये इंजील की तालीमात नहीं थी, ये उन्होंने अपनी तरफ से घड़ के बयान कर दी। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान को हमने फुरकान बनाया ताकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में अकायद को वाज़े करे, और अल्लाह ताला ने वाज़े किए हैं। आगे हम जाके पढ़ेंगे कि सूरत आल इमरान में अल्लाह फरमाते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम को हमने मिसले आदम पैदा किया है, जैसे सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को हमने बगैर माँ और बगैर बाप के पैदा किया, इसी तरह हमने ईसा अलैहिस्सलाम को बगैर बाप के पैदा किया। तो फरमाया इन्नल लज़ीना कफरू बिआयातिल्लाह, जो भी हमारी आयतों का इनकार करेगा, ये कुफ्र से मुराद इनकार है, इससे मुराद ये नहीं है कि जो काफिर हो गए, मतलब जो भी आयात का इनकार करेगा, यानी वो चाहे मुसलमान ही हो, वो अल्लाह की आयतों का इनकार करेगा, लहम अज़ाबुन शदीद, उसके लिए दर्दनाक अज़ाब है। और बदकिस्मती से हम अल्लाह की आयात का इनकार करते हैं अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी के अंदर, अल्लाह की आयात का वाज़े और खुल्लम खुल्ला इनकार करते हैं। जैसा कि आप हमारी शादी और गमी देख लें, हमारी खुशियां देख लें, आप खुशी के अंदर आप
जो है कुरान मजीद के सारी खिलाफ वर्जी करते हैं। हमारी शादियों के अंदर आप नाच गाने देख लें, बैंड बाजे देख लें, आप शादियों के अंदर जो है जवान बच्चियों का नाचना देख लें। हालांकि इतना तक होता है कि जो दुल्हन होती है उसको भी ढोल की थाप पर नचाया जाता है, ये मुसलमान की बेटी है, ढोल बजाया जाता है, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के ख़िलाफ़ है। ये खुतवात शैतान हैं। और हमारी ज़िंदगी के अंदर जो मतलब कि करप्शन है, जो बदनवानी है, जो बेईमानी है, धोखा दही है, झूठ बोलना है, ये सब कुछ कुरान मजीद के ख़िलाफ़ है तालीमात के। और जो भी अल्लाह की आयात का इनकार करेगा, जो भी उनसे मुंह मोड़ेगा, अल्लाह फरमाते हैं लहुम अज़ाबुन शदीद, उसके लिए दर्दनाक अज़ाब है। वल्लाहु अज़ीज़ुन ज़ुल इंतिकाम, और अल्लाह गालिब है और सख्त बदला लेने वाला है। अल्लाह ताला के बारे में हमें यही बताया गया है कि अल्लाह ताला जो है रहीम व करीम ज़ात है, बेशक अल्लाह ताला की रहमत सब पर गालिब है। अल्लाह ताला ने अपने अर्श पर लिख दिया कि मेरी रहमत मेरे गज़ब पर गालिब है। लेकिन इससे मुराद ये नहीं है कि आप जो है सब कुछ छोड़ दें, अल्लाह ताला के लिए आप सिर्फ़ उसकी रहमत के ऊपर उम्मीद करके बैठ जाएं और उसके अजाब से बेखौफ हो जाएं, ऐसा नहीं हो सकता। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उनके लिए दर्दनाक अजाब है जो अल्लाह की आयतों का इनकार करते हैं। तो अल्लाह गालिब भी है, अल्लाह ताला गालिब से मुराद ये है कि अल्लाह ताला से तुम भाग कर कहीं नहीं जा सकते, अल्लाह ताला से तुम निकल नहीं सकते, अल्लाह ताला की गिरफ्त में हो, अल्लाह तुम्हें जमा करेगा। फरमा इन अल्लाह ला यख्फा अलैहि शैउन फिल अर्ज़ वला फिस समा, अल्लाह फरमाते हैं मुझसे कुछ भी पोशीदा नहीं है, जो कुछ ज़मीन में है और जो कुछ आसमानों में है, मेरे से कोई चीज़ पोशीदा नहीं है। इससे मुराद ये कि तुम ये समझ लो कि अल्लाह से बच जाएंगे तो ऐसा नहीं हो सकता, या तुम कोई अमल करोगे और अल्लाह ताला से रह जाएगा, अल्लाह को पता नहीं चलेगा। अल्लाह ताला फरमाते हैं किरामन कातिबीन यालमून मा तफअलून, हमने किरामन कातिबीन रखे हुए हैं जो लिखते हैं जो कुछ तुम करते हो, और अगर किरामन कातिबीन ना भी हों, ये तो एक फॉर्मेलिटी है जो अल्लाह ताला एक पूरा कर रहा है, अल्लाह ताला जो चाहता है करता है, ये अल्लाह का एक निज़ाम है। लेकिन ये है कि अल्लाह ताला अगर ये किरामन कातिबीन ना भी हूँ तो अल्लाह ताला तुम्हारी हर पोशीदा और ज़ाहिर को जानता है। वल्लाहु यालमु मा तुबदून व मा कुंतुम तक्तुमून, अल्लाह वो बातें जानता है जो तुम ज़ाहिर करते हो और जो तुम छुपाते हो। तो अल्लाह हर चीज़ से, वल्लाहु लतीफ़ुल ख़बीर, अल्लाह बारीक बीन खबरदार है। और मा तस्कुतुम वरकतिन इल्ला यालमुहा, दुनिया के अंदर ज़मीन के अंदर कोई पत्ता नहीं गिरता मगर अल्लाह उसको जानता होता है। तो अल्लाह से कोई चीज़ पोशीदा नहीं है, वही तो है, ये अल्लाह का तारफ चल रहा है। पहले अल्लाह ताला ने फरमाया अल्लाह कौन है, हय्युल कय्यूम है, जिसने कुरान मजीद को उतारा है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर और उससे पहली किताबें भी उतारीं, और फरमाया जो भी आयात अल्लाह का इनकार करेगा तो उसके लिए दर्दनाक अज़ाब है, वो अल्लाह है। हुवल्लज़ी युसव्विरुकुम फिल अरहामि कैफ यशाउ, वो अल्लाह ही है जो तुम्हारी तस्वीरें बनाता है माँ के पेट में जैसा चाहता है। हुवल्लज़ी युसव्विरुकुम, जो तुम्हारी तस्वीरें बनाता है, मुसव्विरी करता है, कैफ यशाउ, जैसा वो चाहता है, जैसा उसकी मर्ज़ी आती है तुम्हारी सूरतें बना देता है। दुनिया कायनात के अंदर अल्लाह ने कितने इंसान पैदा किए, हम देख लें उनके फिंगरप्रिंट्स भी मैच नहीं करते, एक दूसरे से फिंगरप्रिंट्स भी उनके अलग अलग हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं हमने तुम्हें ऐसा पैदा किया है, फिल अरहम, और पैदा कहाँ किया है, माँ के पेट के अंदर, अंधेरों के अंदर तुम्हारी तस्वीरें हम बनाते रहे जैसा चाहा। ला इलाहा इल्ला हुवल अज़ीज़ुल हकीम, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, वो गालिब और हिकमत वाला है। अल्लाह फरमाते हैं माँ के पेट के अंदर इंसान को चाहिए, कुरान कहता है फल यंजुरिल इंसान मिम्मा खुलिक, खुलिक मिम्मा इन दाफिक यखरुजु मिन बैनिस सुल्ब वत्तराइब,
फरमाया इंसान को चाहिए कि गौर करे अपनी पैदाइश के ऊपर कि इंसान को किस तरह से पैदा किया, एक नुतफे से जो उछलते हुए नुतफे से जो पीठ से निकलता है अल्लाह ने इंसान को पैदा किया। और कहीं पे सूरतुल मोमिनून के अंदर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वलकद खलकनल इंसान मिन सुलालतिन मिन तीन, और हमने इंसान को मिट्टी से पैदा किया, और सुम्मा जअलनाहु नुतफतन फी करारिम मकीन, और फिर हमने उसको बनाया नुतफा, फिर हमने उसे बूंद की शक्ल दी, एक नुतफे की शक्ल दी और उसे एक महफूज ठिकाने में महफूज कर लिया। और फरमाया सुम्मा खलकनल नुतफता अलकतन, फिर हमने उस नुतफे से जमा हुआ खून बनाया, फखलकनल अलकता मुज़गतन, और फिर उससे बनाया हमने जमा हुआ खून से बोटी बना दी, अल्लाह ताला फरमाते हैं। यानी हमने नुतफा बनाया, नुतफा को अलका की शक्ल दी, और फिर अलका को हमने गोश्त का लोथड़ा बना दिया, और बस हमने गोश्त के उस लोथड़े के अंदर हड्डियां पैदा कर दी। फखलकनल मुज़गता इज़ामन फकसौनल इज़ाम लहमा, फिर हमने पहनाया इज़ाम को, हड्डियों को लहमा गोश्त, और फरमाया सुम्मा अनशानाहु खल्कल आखर खल्कन आखर, और फिर हमने उसे उठाया आखिरी सूरत में, फिर उसको हमने तख्लीक कर दिया। और फरमाया फतबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन, अल्लाह बेहतरीन पैदा करने वाला है, अल्लाह बेहतरीन खालिक है। लेकिन अल्लाह फरमाते हैं सुम्मा इन्नकुम बाद ज़ालिकल मय्यत मय्यतून, फिर इसके बाद तुम लोग यकीनन मरने वाले हो। तो ये चीज़ याद रखना कि तुम यहाँ हमेशा हमेशा के लिए नहीं हो, ये तो अल्लाह की कुदरत है जिस अल्लाह ने तुम्हें समी और बसीर बनाए, यानी समात और बसात बसारत दी है अल्लाह ने, वो अल्लाह ही है जिसने तुम्हें अलम नजअल्लहु ऐनैन व लिसानु व शफतैन, जिसने तुम्हें आँखें दी, ज़ुबान दी, हाथ पाँव दिए। वह अल्लाह ताला फरमाते हैं वो अल्लाह ही है। या अय्युहल इंसान मा ग़र्रक बिरब्बिकल करीम अल्लज़ी ख़लक़क फ़सव्वाक फ़अदलक फ़ी अय्यी सूरतिम मा शाअ रक्कबक, वो अल्लाह ही तो है जिसने तुम्हें बेहतरीन सूरत में पैदा किया, तुम्हें बराबर किया, तुम्हारे जोड़ जो हैं वो दुरुस्त कर दिए। वत्तीन वज़ैतून वतूर सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन लक़द खलकनल इंसान फ़ी अहसन तकवीम, कसम है हमें अंजीर की, कसम है जैतून की, और कसम है हमें तूर पहाड़ की, और अमन वाले शहर मक्का की, कि हमने तुम्हें बेहतरीन सूरत में पैदा किया। फिर इंसान को चाहिए कि अल्लाह का शुक्र अदा करे जिस अल्लाह ने इंसान को बेहतरीन सूरत में पैदा किया। फरमाया ला इलाहा इल्ला हुवल अज़ीज़ुल हकीम, वही गालिब व हिकमत वाला है, यानी ये सब काम वही कर सकता है, उसके अलावा कोई इलाह नहीं है जो ये सारे काम कर सके। फरमाया हुवल्लज़ी अनज़ल अलैकल किताब मिन्हु आयातुम मुहकमातुन हुन्न उम्मुल किताब व उखरु मुतशाबिहात, अल्लाह फरमाते हैं उसी ने नाजिल की आपके ऊपर किताब जिसमें कुछ आयतें मुहकमात हैं और कुछ मुतशाबिहात हैं, यानी थोड़ी सी आयत ऐसी हैं जो मुतशाबिहात हैं, जो जिनके अंदर इख्तलाफ़ का एक अंसर पाया जाता है, जिसके मानी को समझने में, यानी असल मौजू को समझने में थोड़ी सी मुश्किल हो सकती है। लेकिन जो अल्लाह फरमाते हैं फ़अम्मा अल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम ज़ैग़ुन फ़यत्तबिऊना मा तशाबह मिन्हु, अल्लाह फरमाते हैं कि जिनके दिलों में जंग होता है, जिनके दिलों में कजी होती है, अल्लाह फरमाते हैं वो फिर मुतशाबिहात के पीछे चल पड़ते हैं, जिन आयात का मफहूम मालूम नहीं होता उनके ऊपर फिर लड़ते झगड़ते हैं और उसके ऊपर जो है बात करते हैं, लेकिन वो वाज़े आयात को छोड़ देते हैं, जो वाज़े मफाहिम अल्लाह ताला ने समझा दिए हैं उनको छोड़े बैठे होते हैं। मिन हुब्तिगा अल्फितनत वब्तिगा अतावीली वमा यअलमु तावीलहू इल्लल्लाह, फरमाया उसकी तावील को, उसके असल इल्म को अल्लाह ही जानता होता है। वर्रासिखून फिल इल्म यकूलून आमन्ना बिही,
फरमाया जो भी इल्म के अंदर मजबूत और पुख्ता होते हैं ना, वो यानी ये नहीं कहते कि हम खोज के निकालेंगे जो है आटे में से बाल निकाल लेंगे, नहीं, वो कहते हैं आमन्ना, हम ईमान लेके आए, आमन्ना बिही कुल्लुम मिन इंद रब्बिना, हम ये ईमान लाते हैं कि ये सब हमारे रब की तरफ से है। वमा यज़्ज़करो इल्ला उलुल अलबाब, अल्लाह फरमाते हैं नसीहत तो नहीं हासिल करते मगर अकलमंद लोग, साहबे बसीरत लोग। तो यहाँ अल्लाह ताला ने फरमाया कि मुतशाबिहात के पीछे लड़ने झगड़ने की बजाय जो अल्लाह की आयातें मुहकमात हैं उनके ऊपर अमल करें। रब्बना ला तुज़िग़ कुलूबना बाद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमतन इन्नका अंतल वहाब, आमीन। अल्लाह फरमाते हैं कि ये दुआ यानी जो अहले ईमान है उनको ये दुआ करनी चाहिए कि ऐ हमारे रब हमें हिदायत दे। रब्बना ला तुज़िग़ कुलूबना, हमारे दिलों को न फेर देना, टेढ़ा न कर दीजियो, बाद इज़ हदैतना, बाद इसके कि हमें हिदायत दे दी तूने, वहब लना मिन लदुनका रहमा, और हमें अपने पास से रहमत अता फरमा, इन्नका अंतल वहाब, बेशक तू बहुत ज़्यादा अता करने वाला है। ये वहाब से मुराद अता करना, ये अल्लाह का नाम है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी ये दुआ बड़ी कसरत से किया करते थे कि या मुकल्लिबुल कुलूब सब्बित कुलूबना इला दीनिक, कि ऐ दिलों के फेरने वाले हमारे दिलों को इस्लाम के ऊपर कायम रख, साबित कदम रख। तो सैयदना अंस रज़ी अल्लाह ताला से ये रिवायत है, हज़रत अंस रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूल अल्लाह क्या हमें भी जब कि हम आपकी लाई हुई शरीयत पर ईमान लेकर आए क्या हमें भी ख़तरा है, हमें भी ये दुआ करनी चाहिए? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेशक इंसान के दिल अल्लाह के दो उंगलियों के दरमियान है, वो उसे जिस तरफ चाहता है फेर देता है। तो इसलिए दुआ करनी चाहिए कि या मुकल्लिबुल कुलूब सब्बित कुलूबना इला दीनिक, और हर वक्त अपने ईमान की फ़िक्र में इंसान को रहना चाहिए। रब्बना इन्नका जामिउन नास लियौमिल ला रैब फीही इन्नल्लाह ला युखलिफुल मीआद, फरमाया रब्बना ऐ हमारे रब इन्नका जामिउन नास, तू बेशक जमा करने वाला है लोगों को, लियौमिल ला रैब फीही, ऐसे दिन में जिसके अंदर कोई शक शुबा नहीं है, जिसके अंदर कोई शक नहीं, ऐसे दिन के अंदर तो अल्लाह जमा करेगा लोगों को, इन्नल्लाह ला युखलिफुल मीआद, बेशक अल्लाह वादे की खिलाफ वर्जी नहीं करता। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं लोगों को अल्लाह ताला जमा करेगा और करने पर कादर है, चाहे वो मट्टी और हड्डियां उनकी ख़त्म हो जाएं। यही कुफार कहा करते थे कि जब हम गल सड़ कर हमारी हड्डियां ख़त्म हो जाएंगी, ज़ाया हो जाएंगी, तो क्या अल्लाह हमें दोबारा ज़िंदा करने पर कादर है? बेशक अल्लाह इसके ऊपर कादर है। और सूरतुल कहफ के अंदर भी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वतरकना बअज़हुम यौमइज़िन यमूजु फ़ी बअज़िन व नुफ़िख़ फ़िस्सूर फ़जमअनाहुम जमा, और उस दिन हम लोगों को छोड़ देंगे जो समंदर की मौजों की तरह एक दूसरे से गुत्थम गुत्था होंगे, सूर फूंका जाएगा और हम सबको पूरी तरह जमा कर देंगे। व अरदना जहन्नम यौमइज़िन लिलकाफ़िरीना अर्दा, और उस दिन हम जहन्नम को कुफार के सामने ला खड़ा करेंगे। और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो लोग भी अल्लज़ीन कानत आयुनुहुम फी गिताइन अन ज़िक्री व कानू ला यस्ततीउन समा, उन काफिरों के सामने जो मेरी नसीहत के बारे में अंधे बने हुए थे और नसीहत सुनने की कोशिश नहीं करते, उनके लिए हमने जहन्नम तैयार कर रखी है, जो सोचने समझने नहीं चाहते, सोच समझ से जो है वो आरी होते हैं, यानी समझना नहीं चाहते, हिदायत पाना नहीं चाहते। तो अल्लाह फरमाते हैं ये हिदायत ऐसी चीज़ नहीं है जो खुद ब खुद मिल जाती है, यह दी इलैहि मन अनाब, हिदायत वही पाता है जो उसके लिए कोशिश करता है। तो अल्लाह फरमाते हैं इन्नल्लज़ीन कफरू लन तुगनी अनहुम अमवालुहुम वला औलादुहुम मिनल्लाहि शैया وَأُولَٰئِكَ هُمْ وَقُودُ النَّارِ, فرمایا ان الذين كفروا بے شک
वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, लन तुगनी अनहुम अमवालहुम वला औलादहुम मिनल्लाह शैया, उनको उनके ना कोई माल फ़ायदा देंगे और ना उनकी औलादें उनको फ़ायदा देंगी। अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्लाह अल्लाह से, यानी कि जब उनके ऊपर अजाब मुकर्रर हो चुका होगा, तो यौम यफ़िरुल मरउ मिन अखीही व उम्मिही व अबीही व साहिबतिही व बनी, तो उस दिन तो कोई किसी के काम नहीं आएगा। इंसान अपने वालदैन से भाग रहा होगा, अपने औलाद से भाग रहा होगा, बल्कि सूरतुल मआरिज के अंदर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ला यसअलु हमीमन हमीमा, उस दिन कोई दोस्त किसी दोस्त के काम ना आएगा, दोस्त किसी दोस्त का मददगार नहीं होगा। और अल्लाह ताला फरमाते हैं ये कयामत का मंजर अल्लाह बयान करते हैं, युबस्सरूनहुम यवद्दुल मुजरिमु लौ यफ्तदी मिन अज़ाबि यौम इज़िम बिबनी, वो सब उन्हें दिखाए जाएंगे उस रोज़, मुजरिम चाहेगा कि काश वो इस दिन के अजाब से बचने के लिए फिदिये में दे दे अपने बेटे व साहिबतिही व अखी, और अपनी बीवी को और अपने भाई को, व फसीलत हिल्लती तो वी, और अपने कुंबे कबीले को जो उसे पनाह देता था, उस सब को इसके बदले में दे दे। व मन फिल अर्ज जमीअन, और ज़मीन के अंदर जो कोई है, और ज़मीन रूए ज़मीन पर बसने वाले तमाम इंसानों को फिर ये फिदिये में दे दे, और ये फिदिया उसे बचा ले, सुम युनजी, और फिर वो निजात पा जाए। लेकिन कल्ला इन्नहा लज़ा, अल्लाह फरमाते हैं हरगिज़ नहीं, सारी दुनिया का माल और दौलत दे के, सारी दुनिया के लोग अपने बदले में दे के भी वो नहीं बच सकेगा, हरगिज़ नहीं। इन्नहा लज़ा, बेशक वो शोले वाली आग है, नज़ातल्लिश्शवा, जो खाल को खींच लेती है, जो कलेजों को खींच लेगी, जो खाल को खींच डालने वाली है, ये जहन्नम है जिसके बारे में अल्लाह फरमाते हैं ला तुबकी वला तज़र, ना छोड़ती है और ना बाकी रखती है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जहन्नम से पनाह मांगा करो और ये दुआ पढ़ा करो, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार। जो शख्स तीन मरतबा ये दुआ पढ़ता है तो जहन्नम अल्लाह से दरख्वास्त करते हैं कि अल्लाह इसको मुझसे महफूज रख। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कुरान मजीद को पढ़ने और उसके ऊपर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दुआवाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।